खाना पीना हमारा हो गया था और अब मैं आई थी बाहर ठहरने के लिए और बाहर से बहुत ज़ोर की आवाज़ आई। मैं देखने के लिए कि आवाज़ एकदम से क्या हुआ है। मैं गेट के पास तक पहुंची तो देखा मैंने बाहर निकल कर कि 2 लड़के बाइक से गिर गए थे। वैसे तो वे चले गए उठ कर जल्दी से, पर शुक्र है कि उनके चोट नहीं लगी, क्योंकि यहाँ थोड़ा पानी सा पड़ा था ना, यहाँ फिसल कर गिर गए मेरी दुकान के सामने। वो चले गए उठ के एकदम से बाइक लेकर कि कोई देखेगा तो या कुछ कहेगा। तो ये मतलब सही नहीं है, मतलब इतनी तेज़ बाइक चलाना, क्योंकि हमारा जो घर है ना मतलब रोड पे ही है, हमारे बच्चे भी निकल जाते हैं। यहाँ पर बच्चे बिल्कुल नहीं मानते, बड़े बड़े लड़के लड़के ऐसे बाइक लेकर ऐसे घूमते रहते हैं गलियों में को, बहुत तेज़ी से बाइक चलाते हैं। बहुत ही कम कम एज के लड़के हैं, इतनी तेज़ी से बाइक लेके जाते हैं। फिर आ गई थी मैं अपने आंगन में, देखो मेरे जेठ जी ऐसे खड़े, मैं उनकी नकल कर रही थी। देखो मेरे जेठ जी ऐसे खड़े, मतलब मेरी जेठानी से कुछ बात कर रहे थे इस तरह। वैसा उन्होंने देखा नहीं, सिर्फ मैं मजाक में बोल रही है बात, पर बड़े हैं, मैं ऐसा मुझे बोलना नहीं चाहिए था, फिर मैं ऐसे ही मजाक करती रहती हूँ। और फिर इधर आंगन में घूम रही थी, क्योंकि मैं बाहर नहीं गई थी, रात बहुत ज़्यादा हो गई थी और हम यहीं टहल लेते। हमारा बहुत बड़ा आंगन है, रात को खाना वगैरह खाकर हम यहीं टहल लेते, मैं और दीदी और मेरी देवरानी, हम सब यहीं टहल लेते घर के अंदर ही। और फिर मैं गई किचन में दीदी के पास। मैं कहने लगी दीदी क्या कर, दीदी कहने लगी मैं तो दूध उबाल रही। अभी अभी मेरे जेठ आए थे 11 बजे दूध लेकर, कहने लगी दीदी मैं भी दूध उबाल कर रखूँ, नहीं तो सुबह तक ख़राब हो जाओ, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही। दीदी भी जाग रही और मैं भी जाग रही इस टाइम। और दीदी कहने लगी तेरे जेठ को खाना वगैरह दूंगी, क्योंकि लेट आते हैं, हमारा तो सोना भी 12-1 बजे तक हो। मैंने कहा चलो कोई बात नहीं दीदी, आप आराम कर लो, खाना दे दो ना। और दीदी बेचारी पूरे दिन सुबह से शाम तक लगी रहती है, बहुत ज़्यादा काम करती है और चूल्हे को भी अटेंड करती है, क्योंकि चूल्हे पर रोटी हमारे लिए अधिकतर बनाती है। दीदी बहुत अच्छी है। और अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी दीदी के लिए एक सब्सक्राइब ज़रूर बनता है। बाय बाय, गुड नाइट सभी जितने भी हमारे भाई बहन हमें देखते हैं, हमारी फैमिली, गुड नाइट सभी।